Yeah. MD. JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. बड़े टाइम बाद आए कॉलेज के अंदर। पुरानी यादें ताज़ा हो गई अपनी पुरानी क्लासें वगैरह देख के। इसको भी फर्स्ट टाइम लेके आया हूँ अंदर। इंजीनियरों का कॉलेज डिप्लोमा वाले को भी। इसको देखो गोल गोल घूमी जा रहे हैं यहाँ पे। तो फाइनली हमारा काम हो गया है कॉलेज के अंदर। बिल्कुल सन्नाटा छा रखा है, खेतों के बीच में कॉलेज है। अब चलाएंगे हम आरसी। बड़ी देर से चढ़ा रहा था भागा भागा के। हमारी बारी अब। पानी ले ले यहाँ से। अबे लग क्यों नहीं रहा। सो गाइस यहाँ पे एक बार उतरे हम। पानी लेना है, प्यास लग रही है काफ़ी ज़्यादा। वहाँ पे कैंटीन बंद थी ऑफिस के अंदर, ऑफिस कह रहा कॉलेज के अंदर। तो पानी पीते हैं और चलते हैं फिर आगे। A few moments later. तो पानी वानी पी लिया है सब। अभी चलते हैं यहाँ से। थोड़ी रोडियाँ यहाँ पे तो आराम से चलानी पड़ेगी। बाइक कितनी प्यारी लग रही पीछे से। आप लोग भी कमेंट करके बताओ कि कैसी लग रही मेरी बाइक पीछे से। तो वैसे कहने को गर्मी हो रही काफ़ी ज़्यादा और टाइम ही इस टाइम पे मेरे ख्याल 3 बज रहे हैं। बट टू बी ऑनेस्ट हवा ठंडी ठंडी चल रही है। या मैं ऐसा कहूँ कि मैं पसीने से भीग रहा हूँ, इसलिए मुझे गर्म हवा भी ठंडी लग रही है। एंड बढ़िया लग रही है बाइक पीछे नो डाउट टेस्ट आईडी के साथ में। Look, I tell shorty drop it for a real one. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. MD. JPB. बस हम लोग यहाँ पे एक बार रुके थे थंबनेल कैप्चर करने के लिए और एक फ़ोटो भी लेने के लिए बढ़िया सी।
फोटो तो बढ़िया बढ़िया आ रही हैं। बढ़िया यार। एक मेरी खींचो। वापस कंजावला आगे जहाँ रेलवे क्रॉसिंग थी वहाँ तक पहुँच गए हैं और सो फार सो गुड। मुझे बाइक चलाने में मज़ा आ रहा है, बट एफ जी है भाई कंफर्ट के मामले में, और पावर के मामले में भाई बीस्ट है भाई, बीस्ट है ये। और यहाँ पे ना काफ़ी जाम लगता है। आई सपोज अभी फाटक लग गया होगा, आगे ट्रेन आ रही होगी, इस वजह से सारा जाम हो रहा है। बट थैंक्स टू आवर बाइक तो साइडों से निकल जाती है। बिल्कुल मुझे यहीं से दिख रही है, ट्रेन से सामने खड़ी है। अभी ये सीधी चल रही है कि उल्टी चल रही है समझ नहीं आ रहा। क्या हो रहा है? फाटक है भाई, ट्रेन है और क्या है। ये वो है ना स्टेशन टाइप सा है, इसलिए यहाँ रुकेगी। और ये ऑयल टैंकर है, यहाँ साइड में इंडियन ऑयल का वो है पूरा प्लांट है, तो वहाँ से ऑयल जा रहा होगा आगे। मज़ा आ रहा है चलाने में। सीट हार्ड है बस, कुछ ज़्यादा ही हार्ड है। हाँ वैसे तो बढ़िया है शॉकर। अब मुझे रियलाइज हो रहा है कि एफसी की सीट अभी भी हार्ड नहीं है, अभी भी काफ़ी सॉफ्ट है इसके कंपैरिजन में। तो यहाँ पर तो सारा जाम लग रहा है। फ्री होके आगे जैसे ही सड़क खुलती है तो फिर वीडियो को वापस चालू करते हैं। कंट्रोल तो गाइस अभी जो है ट्रेन का समझ नहीं आ रहा, 2 कदम आगे चल रही है, 4 कदम पीछे चल रही है। तो इसीलिए हम जा रहे हैं, एक कच्चा रास्ता बताए लोकल्स ने यहाँ के, तो वहाँ से रास्ता ढूंढ के निकल रहे हैं। लेट्स सी, अंशुल गाइड कर रहे हैं मुझे, और आई होप आ गई होगा। लोग जा तो रहे हैं वहाँ पे, हम भी उनको ही फॉलो कर लेते हैं। गाँव ही है, गांव के अंदर से जा रहे हैं ऐसा लग रहा है। और सड़क भी काफ़ी ज़्यादा ऊबड़ खाबड़ है। सोचा था इस बार ये अवॉइड करेंगे ऑफ रोडिंग को, बट फिर से आ गई इस बार। तो वो बल्कि एफजी चला रहा है और मैं आरसी चला रहा हूँ। ओ भाई धूल मिट्टी है। तो भाई साहब नीचे करके बोलूँगा, अगर आप लोगों को सुनाई दे रहा तो ठीक है, नहीं सुनाई दे रहा तो सब चीज़ एंजॉय करो। Look, I tell shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long. मेरे को भी नहीं पता भैया, रास्ता वही देख रहा हूँ मैं भी गाड़ी आ गई। ये जा तो रही है वैसे, सारी दुनिया आ गई।
होना तो चाहिए आगे रास्ता, वो मुंडका वाला आ जाएगा मेरे ख्याल से। क्या हो गया? ये तो वही बता रहा हूँ कि वहाँ पहले वापस जाओ। तू स्टार्ट कर एक बारी और सीधा चलता रहा, अपना रीलोड करेगा उसे। ये पीछे वाले रास्ते में शॉर्ट बता रहा हूँ उधर से। देख ले, वापस चल ले जहाँ तेरे को सही लग रहा है। यहाँ पे कभी हम फ़ोटो खींचा करते थे, पानी भी साफ़ होता था, लोग यहाँ पे नहाने आया करते थे। अभी तक काई जम रही है यहाँ पे खड़ा पानी क्योंकि ये भाई कितना शोर मचाती है ये। यहाँ भी फ़ोटो खींच सकते हैं। यहाँ काई जम गई ना, तो लोग यहाँ पे नहाते थे यहाँ पे। हाँ, मछली भी पकड़ रहे हैं वहाँ से। तो गाइज यहाँ पे हमने कम से कम 15-20 मिनट लगाए हैं और फ़ोटोज़ खींची बहुत सारी। तो अगर आपको वो सारी फ़ोटोज़ देखनी है तो आप मेरे इंस्टाग्राम को चेकआउट कर लीजिएगा एक बारी, जिसके आईडी जो है नीचे लिखी आ रही होगी यहाँ पे। और अभी जो है कैमरे की बैटरी ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है, एंड आई थिंक कि ब्लॉग जो है वो भी काफ़ी बड़ा हो चुका है, क्योंकि मैं बहुत देर से बक कर रहा हूँ। तो इस वीडियो को ना मैं यहाँ पे कट आउट कर रहा हूँ और सीधा घर जाके मिलता हूँ आप लोगों को। तो चलिए वहीं जाके मिलते हैं सीधा, बाय बाय। सो गाइस, आज है 19 अक्टूबर और जस्ट इसी वीडियो को एडिट कर रहा था मैं, जो भी आपने देखी है। एंड उस टाइम पे तो घर जाके वीडियो को एंड नहीं कर पाया, सो अभी कर देते हैं एडिटिंग करते टाइम इस वीडियो को भी एंड कर देते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साइड में रेड कलर का बटन होगा और वहीं साइड में बेल आइकन भी होगा, उसको दबा देंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी मेरी हर एक वीडियोज़ की। क्योंकि मैं रेगुलर अपलोड नहीं करता हूँ, बट जो भी करता हूँ टाइम लगा के अच्छी करने की कोशिश करता हूँ जितने भी। तो प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट दीजिए। बाकी और नई वीडियो आती रहेगी जल्दी के जल्दी। इसके बाद मैं एक और वीडियो अपलोड करना मतलब एडिटिंग करना चालू कर रहा हूँ। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, टेक केयर, बाय बाय। तो दिख ही नहीं रहा, आगे आगे खड़ा हो गया तो गर्दन। You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night.